नमस्कार, मैं हरिंदर सिंह वालिया आपका स्वागत करता हूं। आज हम आपको डॉक्टर कमलजीत सिंह से, जो कि होम्योपैथिक मेडिसिन में प्रैक्टिस करते हैं, उनके साथ आपकी मुलाकात करवाएंगे और डॉक्टर कमलजीत सिंह जी से हम जानकारी लेंगे कि अगर ये जुकाम चाहे बहुत ही कॉमन चीज़ है, लेकिन कई दफ़ा ये इसके ऊपर ध्यान ना दिया जाए तो ये बड़ा नुकसान भी कर सकता है। इसलिए हम ये उनसे पूछेंगे कि इसमें क्या क्या करना चाहिए, कौन सी मेडिसिन जो है वो हेल्पफुल रहेगी। नमस्कार दोस्तों, जैसे कि हमने कुछ प्रोग्राम किए, अलग अलग बीमारियों पे हमने उस पर आपको जानकारी दी थी। इस समय सीज़न के हिसाब से हम जो मौसम बदल रहा है उसमें सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आ रही है इस समय जुकाम, जिसको कोराइज़ा हम बोलते हैं। कोराइज़ा जो वर्ड है, यूनानी वर्ड है, उसको हम बोलते हैं जुकाम। जुकाम जो है दो तरह का होता है, एक तो एक्यूट कोराइज़ा और दूसरा क्रोनिक कोराइज़ा। इसमें क्या होता है, नोज़ के दोनों तरफ में जो हमारे नेज़ल स्पेक्ट्रम होते हैं उसमें अंदर जो झिल्लियाँ होती है, म्यूकस मेम्ब्रेन होता है, उसमें इन्फ्लेमेशन हो जाती है। इन्फ्लेमेशन होने के बाद थोड़ा सा पानी आँखों में से पानी, नाक में से पानी आने लग पड़ता है, छींकें आएंगी आपको और पतला पतला सा पानी, और धीरे धीरे वो गाढ़ा पानी हो जाता है। उसको एक्यूट कोराइज़ा बोलते हैं। ये बार बार हो, और होम्योपैथी के बेस के हिसाब से सोरासिस साइकोसिस का जो कॉज आगे बढ़ जाते हैं तो उसमें आगे ये कन्वर्ट क्रोनिक कोराइज़ा में हो जाता है। उसके आगे फिर उसमें एलर्जी, राइनाइटिस, पॉलिप्स, ऐसे अलग अलग तरह के आगे नेज़ल के, वो आगे हम फिर किसी प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। अभी जो हम सिर्फ सिंपल आपको बताएंगे इस समय जो जुकाम के इसमें बचने के लिए क्या उपाय करने चाहिए और क्या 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 मेडिसिन हम इसमें यूज़ कर सकते हैं। पहले जब इस समय मौसम चेंज हो रहा है तो एकदम गर्मी से सर्दी में आ रहे हैं, तो मौसम थोड़ा सा चेंज जब हो रहा है तो इसमें आप खाने पीने में ठंडी चीज़ें मत लें। बर्फ़ वाला दूध, कोल्ड ड्रिंक्स और कोई भी जैसे ठंडी सी आइसक्रीम, वो एकदम से अटैक करेगी आपको इसमें, और आपको जुकाम की ये प्रॉब्लम हो सकती है। उससे बचने के लिए साथ में आपको जो पहली मेडिसिन बताएंगे वो है एकोनाइट। ये मेडिसिन है एकोनाइट 30। जैसे ही आपको थोड़ा सा भी ठंडी हवा लगी, जुकाम होना शुरू हुआ, तो फर्स्ट एकोनाइट 2 बूंद जिनमें 2 घंटे के बाद आप ले सकते हैं। इसमें अगली स्टेज, जब इसमें थोड़ा सा कवर आप नहीं ले पाते एकोनाइट, तो आगे बढ़ जाता है कि इसको एलमसीपा मेडिसिन ये है, एलमसीपा 30। ये एलमसीपा 30 2 बूंद दिन में, ये भी 2 घंटे के बाद लेंगे। फिर छींकें आती हैं, आँखों में से पानी बहना शुरू हो जाता है, तो उस कंडीशन में हम एलमसीपा लेंगे। और इससे भी आगे बुखार होना शुरू हो जाते हैं किसी से। अगर एलमसीपा के बाद मेडिसिन आएगी आपकी आर्सेनिक एलब। ये आर्सेनिक एलब 30 में, आर्सेनिक एलब 30 की, ये भी 2 बूंद 2 घंटे के बाद ये वाली आप मेडिसिन लेते हैं। बाई चांस ये हम तीनों ही मेडिसिन हमें नहीं मिलती हैं, हमारे घर पे नहीं बनी हुई है, या आपके जो रेमडीज घर पे रखते हैं उसमें नहीं है, तो एक मेडिसिन आती है एडर 23। एडर 23, इसकी 10-15 बूंदें दिन में 4 बार लेंगे। इससे जो भी आपको जुकाम, खांसी और एक्यूट जो राइनाइटिस, ये सारा इससे कवर हो जाएगा, छींकें वगैरह जो आती हैं। और साथ में दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप जैसे ये मेडिसिन के अलावा हम घर में जो है, जैसे बेसन का सीरा आजकल वो आप बच्चों को दे सकते हैं, या जिसको बार बार अटैक हो, जुकाम का अटैक होता है, तो उसमें ये हम बेसन का सीरा पतला सा दूध में बना के ये लें। ये इससे आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। और इसके अलावा जो मैंने आपको मेडिसिन बताई हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं, और बाकी अपने नज़दीक के होम्योपैथिक डॉक्टर के पास जाके उससे कंसल्ट कर सकते हैं। धन्यवाद। डॉक्टर साहब, एक बताएं, कई दफ़ा नोज़ ना रेड हो जाता है, बहुत ज़्यादा रेड हो जाता है। एक तो वो बताएं, एक दूसरा ये बता दें, कई दफ़ा नोज़ के अंदर प्लक जमने के बाद ये मतलब परेशान करता है रात को। हाँ, मैं आपको बोलता हूँ, जब जुकाम है इसमें झिल्लियाँ जब सूज जाती हैं, झिल्लियों में इन्फ्लेमेशन आ जाती है, उसकी वजह से आपको नाक बंद होना शुरू हो जाता है।
जब ये नाक बंद होता है उसमें क्या होता है, नाक को साफ करते हैं। बड़े जो लोग हैं वो नाक को साफ कर लेते हैं, लेकिन बच्चे जो है नाक साफ नहीं कर पाते हैं, उनको जुकाम निकाल नहीं पाते हैं। तो उस कंडीशन में उनका नाक बंद हो जाता है। उसमें कंडीशन में उनको बच्चों को उल्टा लिटा सकते हैं, उल्टा लिटाएं और साथ में यूकेलिप्टस ऑयल की थोड़ा यूकेलिप्टस ऑयल गर्म पानी में डाल के उसके वेपोरेट उसको करेंगे तो उससे काफ़ी हद तक बेटर रहेगा उसको। डॉक्टर साहब, आपने जुकाम के बारे में दर्शकों को काफ़ी जानकारी दी और हमारे प्रोग्राम और हमारे साथ बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो जैसे आपने डॉक्टर कमलजीत सिंह से सुना कि जुकाम के बारे में जानकारी दी, उसकी रेमेडीज़ के बारे में जानकारी दी, ऐसी ही जानकारी लेने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करते रहें ताकि ये जानकारी बहुत से लोगों तक पहुंच सके। जल्द ही किसी नई वीडियो के साथ हम आपके रूबरू होंगे। तब तक के लिए हमें दें इजाज़त। शुक्रिया।